हेलो गाइज आयल रहली नारी घूमे। ये देखियो ये है नारी ताल। बहुत मस्त मौसम है और बहुत मस्त नज़ारा है। पानी लहर मार रहा है। नारी के आदमी सबसे एगो अथी है बात पूछेला चाहे छी। ई कौन बिल्डिंग बन रहा है? एमे शॉपिंग मॉल खुलती की? ई गाँव पालिका ही की? बताइए तो ये कौन बिल्डिंग बन रहा है? मालूम नहीं है हमनी के। आके मालूम हवा? हमनी बहुत दूर से आयल छी घूमे दुनवारी टोल से। नारी के क्रिएटर सब फेमस करू यार। नारी के प्रगति तो हो रहा है। थैंक यू मिस्टर राजकुमार महतो। बहुत दिन बाद कैली लेकिन कर रहल छी। आप जाए वाला समय में अगाड़ी भी दिखा रहल छी। आप चलो अगाड़ी देखाए ओनियो के चीज सब कैसन सब है। बाय बाय।